नाजरीन आदाब, मैं रफत नसीम और आप देख रहे हैं खबर आसनसोल, स्पॉन्सर्ड बाई सिटी स्टाइल एंड एसके इन्फोकॉम। खबर आसनसोल हिंदी स्पॉन्सर्ड बाई एसके इन्फोकॉम। आइए बढ़ते हैं आज की अहम तरीन खबरों की जानिब। काजी नजरुल इस्लाम यूनिवर्सिटी जब से वजूद में आई है तब से ही किसी न किसी बात को लेकर सुर्खियों में रही है। हर बीते दिन तुलबा एहतजाज करते नजर आते हैं। एक बार फिर यहाँ तुलबा व तालबात ने रिजल्ट को लेकर मुजाहरा किया। वीसी और मौके पर पहुंची पुलिस के खिलाफ तुलबा ने नारे लगाए। मसले को हल करने की यकीन दहानी के बाद तुलबा ने एहतजाज खत्म किया। আমরা মার্কশিট পেয়েছি, তাছাড়া কিন্তু সেকেন্ড থার্ডের একটা মার্কশিটও আমরা পাইনি। ফোর্থ সেমিস্টার
রেজিস্টার হয়ে যাবার পর কবে যে ফাইনাল মার্কশিট পাবো তার কোনো ঠিক ঠিকানা নেই। এরকম একটা অনিশ্চয়তা বিশ্ববিদ্যালয় কেন থাকবে, এটাই হচ্ছে প্রধান আমাদের কথা। এবং আমাদের সমস্যাগুলো খুব বেসিক সমস্যা, আমরা কিন্তু প্রত্যেকেই অ্যাপলিটিক্যাল, কোনো রাজনৈতিক দলের থেকে আমরা আসিনি। আমরা আমাদের স্টুডেন্টদের যে সমস্যাগুলো সেগুলো নিয়েই আমরা এখানে এসেছি, জড়ো হয়েছি, এবং আশা করছি এই সমস্যাগুলো তারা শুনবেন। যদি তারা শোনেন তাহলে খুব ভালো, তা না হলে আগামী দিনে বৃহত্তর আন্দোলনে আমরা নামবো, কিন্তু পুরোটাই হবে অহিংস উপায়ে আমরা আন্দোলনটা করবো। আমরা কোনো রকম ভায়োলেন্ট চাই না, আমরা কোনো রকম অ্যাবিউজাল কিছু টার্মও আমরা ইউজ করছি না। ইউজির যে সমস্যাগুলো, তারা অনেকগুলো সমস্যা, ওদের সিক্স সেমিস্টার হয়ে যাচ্ছে তবু সেকেন্ড সেমিস্টারের ব্যাকলগের রেজাল্ট ওরা পাচ্ছে না, ওদের সিলেবাস ঠিক নেই, বই ঠিক নেই। আমাদের একটা বিশ্ববিদ্যালয় অবশ্যই দরকার ছিল আসানসোলে, কিন্তু সেই বিশ্ববিদ্যালয় স্বপ্নের প্রজেক্ট যেটাকে বলা হচ্ছে, সেই বিশ্ববিদ্যালয় একটা প্রজেক্ট, সেই প্রজেক্টটা কতটা বাস্তবায়িত হচ্ছে সেটা নিয়ে যথেষ্ট সন্দিহান আমি। আমাদের মানে থাকার ব্যবস্থা আছে কিন্তু কোনো রকম খাওয়ার ব্যবস্থা নেই। হোস্টেলটা শুধুমাত্র নামে করে দিয়েছে যে থাকবে, কিন্তু যেটা থাকার একদম অযোগ্য, সেখানে বর্ষাকালে জল পড়ে, মানে থাকা যায় না, একদম দীঘার সমুদ্র সৈকত হয়ে যায়। এরকমভাবে আমরা থাকবো কি করে? আর সবথেকে বড় সমস্যা, একটা হোস্টেল মানে সেখানে খাওয়া দাওয়ার ব্যবস্থা থাকবে, কিন্তু সেখানে কোনো রকম খাওয়া দাওয়ার ব্যবস্থা নেই। এবং এত দূরে আমাদের হোস্টেল, 40 মিনিট লাগে আমাদের এখান থেকে যেতে। বাস যে তিনটে বাস আছে, মানে মেনলি দুটো বাস, কিন্তু তিনবার টিপ করে, 4:10, 5:10, 5:30, 5:30 বাসটার জন্য আমাদেরকে অপেক্ষা করে থাকতে হয় হোস্টেল যাবে বলে। কিন্তু 4:10, 5:10 বাসটা আমাদের কেন যায় না হোস্টেলে? এই সমস্যা আছে, এটা সমস্যা। কি বললো না, ওনাদেরকে অনেকবার রিসিভ, মানে ওনাদেরকে অ্যাপ্লিকেশন দেওয়া হয়েছে, শুধু গাল ভরা, শুধু প্রতিশ্রুতি দিয়ে গেছেন, কিন্তু কোনো রকম কাজে কর্মে কিচ্ছু হয়নি। কি নাম তোমার? রমা মণ্ডল। আসানসোল সাউথ থানা কি জানিব সে গরমি মে খুন কি কিল্লত কো পেশ নজর রাখতে হুয়ে থানে মে হি খুন হত্যা ক্যাম্প কা ইনাকাত কিয়া গয়া। কই নওজওয়ানো নে রাজাকারানা তোর পর খুন হত্যা কিয়া। থানে কে ওসি, সমাজি খদমতগার প্রবীর ধর, বিলাল খান, মোহাম্মদ শকিল, মোহাম্মদ আমানুল্লাহ ও দিগর ইস মৌকে পর খাস তোর সে মৌজুদ থে। ناظرین وقت چلا ہے مختصر سے وقفے کا۔ سٹی اسٹائل، ہر پل اسٹائلش۔ سٹی اسٹائل عید کے موقع پر لے کر آیا ہے بے شمار آفر۔ اب 2000 تک کی خریداری پر ملے گا کنٹینر، 4000 کی خریداری پر جم بیگ، 7500 کی خریداری پر بیک پیک، اور 10000 کی خریداری پر ملے گا پریشر کوکر۔ اس کے علاوہ مرد و خواتین اور بچوں کے ڈریسز پر بہت سارے آفر۔ تو عید کی خریداری میں تاخیر کیوں، آج ہی آئیں۔ ہمارا پتہ ہے سٹی اسٹائل، ٹرافک موڑ، جی ٹی روڈ، آسنسول۔ Biggest imitation jewelry and fashion makeup shop in Asansol. Ladies ke singar ke liye all Shri Hari products, all type of imitation jewelry. Purse, bangles, goggles, watches, perfumes, dios, gents jewelry. Saath mein 10% discount on all brands of cosmetic. To der kis baat ki? Hamara pata hai Fashion Plaza, 3rd floor, Galaxy Mall, Asansol. ग्लोबल वार्मिंग के कारण धरती धीरे धीरे तपती जा रही है और कई जानलेवा बीमारियों से लोग पीड़ित होते जा रहे हैं। आज पूरा विश्व ही प्रदूषित वातावरण के कारण
दिन प्रतिदिन खतरे की ओर बढ़ता जा रहा है। आइए हम सब मिलकर प्रण लें अपने आसनसोल को इस खतरे से बचाएं। आसनसोल नगर निगम की ओर से अनुरोध किया जा रहा है कि आप सभी दुकानदार, थोक विक्रेता एवं खुदरा विक्रेता या होकर पॉलिथीन या प्लास्टिक का व्यवहार ना करें। आसनसोल नगर निगम इलाके में पॉलिथीन या प्लास्टिक की थैलियों का निर्माण, भंडारण, बाहर से मंगवाना, बेचना एवं परिवहन करने पर पूर्णतः रोक है। मात्र 50 से ज्यादा माइक्रोन की प्लास्टिक व पॉलिथीन ही व्यवहार में लाएं। अपने शहर को स्वच्छ एवं साफ रखने के साथ साथ अपनी सेहत का भी रखें ख्याल। सार्वजनिक स्थानों पर पान, मसाला, गुटखा, धूम्रपान व्यवहार ना करें। आसनसोल नगर निगम प्रशासन की ओर से आप सभी से अनुरोध किया जा रहा है कि आसनसोल को प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए ज्यादा से ज्यादा संख्या में पेड़ पौधे लगाएं और अपने आसपास के क्षेत्रों को साफ सुथरा रखें। तालाब, नदी एवं नालियों में कचरा ना फेंकें। कूड़ा कचरा निर्दिष्ट कूड़ेदान में ही फेंकें। और वायु एवं ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण के लिए सरकारी निर्देशों का पालन करें। आइए हम सब मिलकर प्रण ले क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल। स्टाइल हब लेडीज ड्रेस के बहुत सारे ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन जेंट्स का एक ही ठिकाना है स्टाइल हब। स्टाइल हब जहां जेंट्स के लिए जीन्स, इम्पोर्टेड शर्ट, टी शर्ट, शूज, हुकअप और मुनासिब कीमत पर दस्तयाब है। तो देर किस बात की, आज ही आए। हमारा पता है स्टाइल हब, बनपुर मिनी मार्केट, शॉप नंबर 94। वीवो, ओप्पो, जियोनी, सैमसंग, नोकिया, एप्पल जैसे ब्रांडेड, नॉन ब्रांडेड एंड्रॉइड मोबाइल या आईफोन लेनी है तो आज ही आए एसके इंफोकॉम में। एसके इंफोकॉम, नाम सबसे ज्यादा, दाम सबसे कम, साथ ही है फाइनेंस फैसिलिटी। इसके अलावा यहाँ पुराने फोन एक्सचेंज कर नए फोन खरीदे बिल्कुल वाजिब दरों पर। ध्यान रहे, हमारे यहाँ सर्विस की फैसिलिटी भी उपलब्ध है। तो इतनी सारी सुविधा जब एक ही इंफोकॉम में हो तो कहीं और क्यों जाना। आज ही आना एसके इंफोकॉम, सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वसनीय प्रतिष्ठान। एसके इंफोकॉम, अ कंप्लीट मोबाइल शोरूम, एमसी रोड, इतवारी मोड़, रानीगंज। हाल ही में सीबीएसई के बच्चों का रिजल्ट आया। बहुत सारे कोचिंग सेंटर के तुलबा ने अच्छा रिजल्ट किया। 100% रिजल्ट कराने वाले कोचिंग मैथ विज राजीव के राजीव सर ने अपने उनहार तुलबा को इजाज से नवाजने के लिए एक करीब का इनाकात किया। प्रोदिरत गुप्ता और मतीउर रहमान इन उनहार तुलबा में शामिल है। आसिफ और खुशनूद सर ने इस मौके पर बच्चों को नसीहतें दी। जो रिजल्ट मिला है 2019 का, जो पहला मेरा हॉस्पिटल का बैच का रिजल्ट है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट हुआ है सर। 97 मार्क्स से आया है मेरा रिजल्ट का, 85 मार्क्स है ये सबसे ज़्यादा। मेरा पहला तो थैंक यू बोलना चाहता हूँ मैं सब सभी बच्चों को और उनके पेरेंट्स को, जो इंप्रेस्ड जो बच्चे हैं मुझ पर किए हैं और उनके गार्जियंस के रिजल्ट अच्छा हो पाएगा यहाँ पे। और जितने बच्चे अभी मेरे पास पढ़ रहे हैं क्लास के, उनके उनको भी और उनके गार्जियन को भी मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ इस क्लास के लिए। मेरा सजेशन सिर्फ यहाँ पे एक ही रहेगा कि आप जो भी बुक से पढ़ें एक ही बुक को फॉलो करें और उसको बार बार प्रैक्टिस करें। डिफरेंट डिफरेंट बुक को फॉलो करने से फायदा कुछ नहीं होगा, सभी बुक में कॉन्टेंट सेम रहेगा, सभी क्वेश्चन सेम है हर जगह। आप एक ही बुक को बार बार फॉलो करें, बार बार उस चीज़ को प्रैक्टिस करें। डिफरेंट डिफरेंट बुक को फॉलो करने में आपका टाइम कंज्यूम होता है और आइडिया जो मेन कॉन्सेप्ट है उनको सीखना है वो एक बुक से भी हो जाएगा। तो जैसे वो प्रदीप गुप्ता ने समझाया कि आप लोगों आर्य सरवाल को किसने फॉलो किया, मैं भी आप लोगों को ये सजेशन देता हूँ कि आर्य सरवाल क्लास मैथ्स का जो सिलेबस है वो आर्य सरवाल से कवर अप हो जाएगा ना। अगर आप चाहते हैं एक्स्ट्रा कुछ करने के लिए, एक्स्ट्रा कुछ कॉन्सेप्ट लेना है, एन सी आर टी इनफ इसके लिए, तो अगर जो इंस्ट्रक्शन आप लोग देंगे, हम देंगे या जितने भी टीचर थे यहाँ पे बायोलॉजी के मैम भी इस बार जुड़ गए लोगों से, तो जितने भी कॉन्सेप्ट है, जितने भी इंस्ट्रक्शन है जो हम लोग देंगे आप लोग उसको फॉलो करें। और मेरा उम्मीद रहेगा हर साल इस साल जो भी रिजल्ट हुआ है अगले साल उस रिजल्ट से अच्छा करें। यही कॉन्सेप्ट को लेकर, यही उम्मीद को लेकर मैं हर साल यहाँ पे रिजल्ट देता हूँ
और जितने भी बच्चे इस बार क्लास टेन पास आउट हैं सभी को पास करने के और कॉन्ग्रेचुलेशन फॉर देयर फ्यूचर। सो थैंक यू फॉर टाइम मिलेंगे ऑल दैट आई हैव थॉट हैड बीन सेड बाय विशाल सर एंड विष्णु सर पूरा टाइम नहीं देंगे तो मिलेंगे कि जो बच्चे अच्छा स्कूल किए वो और अच्छा करने का कोशिश करो और जैसे सर ने बताया कि वही स्ट्रीम लो जिसमें तुम्हारा मन लगता है ऐसा नहीं ऐसे मैं खुद फिजिक्स पढ़ाता हूँ अलेवेंथ तो मैं ये कह रहा हूँ कि जिस स्ट्रीम में तुम्हारा माइंड लगता है बहुत ऐसा होता है कि वो 90% 95% ऐसा ले आया इसका ये मतलब नहीं उसको साइंस ही लेना ऐसा कोई बात नहीं ठीक है जिसमें तुम्हारा मन लगता हो अगर किसी का माइंड थोड़ा बिजनेस मैंटेलिटी का या किसी टाइप का अगर माइंड कॉमर्स लेकर के पढ़ो साइंस में तो बहुत अच्छा लगता साइंस लेकर पढ़ो मार्क्स मान लो तुम्हारा कम भी है उससे कोई फैक्टर नहीं है ठीक है और आर्ट्स भी तुम लेकर के पढ़ सकते हो जिसमें तुम्हारा इंटरेस्ट है वो सब लेकर ठीक है और हम लोग है ही हम लोग ऐसा लोग कहीं पर कॉम्पिटिशन उन लोगों का लगेगा ठीक है तो टाइम भी लेंगे खबर आसनसोल हिंदी स्पॉन्सर्ड बाय एसके इंफोकॉम कोहिनूर अपार्टमेंट। नाज़रीन आज की खबरें बस यहीं तक कल फिर होगी आपसे मुलाकात तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत अल्लाह हाफिज़।